सभी लोग आ गए हैं क्या? हाँ यस मैम। मैम तो कितने स्टूडेंट हैं फाइनेंस में? अभी यहाँ पे 15 स्टूडेंट हैं। किसी को कोई कनेक्ट इशू तो नहीं हुआ है? Everybody has joined. Hello. Yes, ma'am. Hello. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Do one thing. So put your mark your attendance in the chat box with your roll number and your name. Okay. Two minutes time I'm giving you for marking your attendance in the chat box. After 2 minutes, I will start. Completed. हेलो यस मैम। एवरीवन यस मैम हैव मार्क्ड योर अटेंडेंस इन द चैट बॉक्स इज ओवर ना? यस मैम। यस मैम। ओके ओके फाइन। सो लेट्स स्टार्ट विद दिस। आई थिंक ऑल द मेजर फाइनेंस स्टूडेंट्स यू नो दैट वी आर गोइंग टू take four papers, right? You know the names of the papers. First one is investment banking and financial services. This will be taken by both major and minor, right? And other papers, one is investment analysis and portfolio management. This I will take. Today is the class of that, IAPM. And the third paper is insurance and risk management. That too I'm going to take. Everybody has joined the group over there in the WhatsApp group? Yes, ma'am. Anyone who is left, please join the WhatsApp group so that I will share information regarding your Google Classroom. Right? I will create a classroom today. I will share the code over there and everybody has to join that classroom. Right? All the study material I'm going to post in that classroom. And you people are also going to submit your assignments or anything that is given to that classroom. Okay. Is it fine? Yes, ma'am. No problem.
ओके जस्ट अ मिनट. Is the screen visible to all of you? No, ma'am. Slide is not showing. Screen is visible. Not slide. The slide is visible to all of you. Investment analysis. No, ma'am. No, ma'am. No. Is it visible? Yeah. No. No, ma'am. Yes, ma'am. No, ma'am. I'm getting number of answers. No, ma'am. Visible. No. No. Yeah, okay, no. I will stop presenting and present it again. Maybe there is some technical issues. Just a minute. Just a minute. Just a minute. Is it visible now? No. Hello. No, ma'am. Visible? No, ma'am. Not visible, ma'am. Now? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Visible, na? Yes, ma'am. I think now it's visible. Okay. So let's start with this. Let me tell you one the way that a system that I have developed and I want to carry on for my both the subjects. Right. Every day I am going to start. I'll teach you one topic. Right. The material I will share through your Google Classroom. Now the next day when I am having the class for the same subject, I am going to discuss it for 5 minutes. Then I will be taking a quiz on that. Okay? Okay, ma'am. Is it fine? Yes, ma'am. And this quiz will count for your internal marking as well. So that you will develop some practicing through the MCQs, you know, at the end of this trimester, you are again going to have some online exams, which will be again of MCQ nature. Okay? Tum log jo bol rahe the, के बहुत दिक्कत हो रहा है एमसीक्यू अचानक से होने में, ठीक है ना? तो इसमें क्या हो जाएगा, एवरी डे अगर तुम लोग कुछ कुछ करके मैं टेस्ट लेती जाऊं, 5 to 10 क्वेश्चन मैक्सिमम, बट नॉट नेसेसरीली दैट एवरी डे आई विल गिव यू 10 क्वेश्चंस. हर दिन 10 क्वेश्चन रहेंगे ऐसा नहीं है, 5 क्वेश्चन भी रह सकते हैं, 5 से 10 क्वेश्चंस, ठीक है? तो एवरी डे अगर मैं ऐसा करूं तो वन थिंग ये हो जाएगा कि तुम लोग पढ़ लोगे, थोड़ा रिवीजन भी हो जाएगा, साथ साथ में एग्जाम का जो रहता है एक रिहर्सल भी हो जाएगा, ठीक ना? सो दैट ऑनलाइन टेस्ट जैसे ही हम लोग लेने जाएंगे तो तुमको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है? यस मैम. ठीक है, तो अब देखो, इन्वेस्टमेंट एनालिसिस एंड पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, दिस इज अवर टूडेज, अभी अभी का जो है 10 बजे इसी का है, और 11 बजे से आई विल टेक इंश्योरेंस एंड रिस्क मैनेजमेंट. राइट नाउ इन्वेस्टमेंट एनालिसिस एंड पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, ठीक है? इस सब्जेक्ट जो है, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट, मेनली बिकॉज इट डील्स विद इन्वेस्टमेंट, ठीक है? हाँ बोलो मैम. हेलो हेलो, स्लाइड नहीं दिख रहा है. हेलो. यस मैम. हेलो. स्लाइड नहीं दिख रहा है. दिख रहा है? No, नहीं दिख रहा हम लोगों को. आपने दूसरा विंडो शेयर कर दिया मैम. कैसे चलेगा, मेरे सामने खुला हुआ है. क्या दिख रहा है तुम लोगों को? ये जो स्क्रीन है, मीट वाला स्क्रीन. अच्छा, दिख रहा है मैम. वेट हम एक बार फिर से स्टॉप करके. अच्छा रुको, देखते हैं. दिख रहा है अभी? नो मैम. No,
अभी भी नहीं दिख रहा है, देखो तो अभी दिख रहा है मैम, दिख रहा है अभी, ये सिस्टम ही ऐसा है कि लेट से डिटेक्ट करता है, ठीक है नो इश्यू, अब दिख रहा है ना? यस मैम। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट। सी इन्वेस्टमेंट एनालिसिस एंड पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, ये सब्जेक्ट में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? इस सब्जेक्ट में वी विल बी बेसिकली स्टार्टिंग स्टडीइंग अबाउट द डिफरेंट टाइप्स ऑफ इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट क्या है, कहाँ करना है, ठीक है, क्या क्या डिफरेंट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज है, दैट वी विल ऑल्सो कवर अप इन दिस कोर्स। उसके बाद इन्वेस्टमेंट का डिफरेंट ऑब्जेक्टिव, क्यों हम लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, देन इन्वेस्टमेंट करते हैं तो देयर आर ऑलवेज सम काइंड ऑफ लिमिटेशंस, ठीक है, इन्वेस्टमेंट करने के लिए सम कॉन्स्टेंट्स एंड लिमिटेशंस आर ऑलवेज देयर, तो वो भी हम लोग पढ़ेंगे कि क्या क्या, व्हाट आर द डिफरेंट कॉन्स्टेंट्स एंड लिमिटेशंस ऑफ इन्वेस्टमेंट। देन वी विल ऑल्सो स्टडी अबाउट द फिलोसॉफी ऑफ द इन्वेस्टर्स, ठीक है, जैसे ही हम लोग इन्वेस्ट करने जाते हैं, वेदर इंडिविजुअल मतलब तुम कर रहे हो, इंडिविजुअल पर्सन, दिस इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स और इट मे बी इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, राइट। तो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स कौन हो गए, जैसे कोई कंपनी अगर इन्वेस्ट कर रहे हैं, दे कैन ऑल्सो इन्वेस्ट टू गेन सम प्रॉफिट फ्रॉम द इन्वेस्टमेंट, तो उसको बोलेंगे हम लोग इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स। तो ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ फिलोसॉफी, ये भी हम लोग इसमें पढ़ेंगे। सो टूडे वी आर गोइंग टू कवर वॉट इज इन्वेस्टमेंट एंड इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव, ठीक है, हम लोग धीरे धीरे करके ही करेंगे, बिकॉज इट्स ऑनलाइन क्लासेस, वी नो टेक्निकल इश्यू भी हो सकता है, कनेक्टिविटी हो सकता है, तुम लोग दूर में हो तो आई कैन नॉट सी यू फेस टू फेस, तो इसीलिए हम लोग धीरे धीरे करके ही टॉपिक कवर करेंगे। सी इन्वेस्टमेंट में आ जाते हैं, इन्वेस्टमेंट क्या है, एनीबडी कैन टेल, आई एम एक्सपेक्टिंग सम काइंड ऑफ आंसर फ्रॉम यू पीपल, यू हैव ऑलरेडी स्टडीड वन ईयर इन पीजीडीएम फर्स्ट ईयर, राइट, एनीबडी? यस मैम, मैम स्पेंडिंग मनी इन डिफरेंट काइंड्स ऑफ फंड्स इज कॉल्ड इन्वेस्टमेंट। अच्छा, स्पेंडिंग मनी इन डिफरेंट टाइप्स ऑफ फंड्स इज इन्वेस्टमेंट, ओके वेरी गुड, देन एनी अदर आंसर्स? इन्वेस्टमेंट इज समथिंग व्हिच डू गिव बेनिफिट एट लॉन्ग टर्म। यस वेरी गुड, लॉन्ग टर्म में। सो एक चीज सबसे इम्पोर्टेंट जो है, दिस इज सी, यहाँ पे तुम्हारे स्क्रीन में जो दिख रहा है, प्रोसेस ऑफ सैक्रिफाइसिंग समथिंग नाउ फॉर द प्रोस्पेक्ट ऑफ गेनिंग समथिंग लेटर, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, दिस इज एक्चुअली इन्वेस्टमेंट, प्रोसेस ऑफ सैक्रिफाइसिंग समथिंग नाउ फॉर द प्रोसेस ऑफ प्रोस्पेक्ट ऑफ गेनिंग समथिंग लेटर। अभी अगर तुम पैसा कहीं पे इन्वेस्ट कर रहे हो तो क्या कर रहे हो तुम, यू आर सैक्रिफाइसिंग दैट अमाउंट ऑफ मनी। अगर तुम कहीं इन्वेस्ट नहीं करते तो तुम्हारे पास वो पैसा होता, तुरंत तुम उस पैसे को सपोज कहीं पे खर्चा कर सकते थे, खर्चा करके कुछ ना कुछ तुम्हारा नीड वांट उसको फुलफिल कर सकते थे, है ना, सो इसीलिए, बट यू आर नॉट डूइंग दैट, पैसा को बचा के तुम कहीं पे इन्वेस्ट कर रहे हो, विच यू कैनॉट स्पेंड राइट नाउ, ठीक है, तो दैट इज टर्म्ड एज सैक्रिफाइसिंग। क्यों करते हैं, फॉर द प्रोस्पेक्ट ऑफ गेनिंग समथिंग लेटर, बाद में, सपोज अभी तुम्हारे पास 100 रुपए हैं और तुमने 100 रुपए से एक दिन कोई मे बी दैट निहारिका इज देयर, आसिफ इज देयर, प्रेजेंट हो तुम दोनों, बोथ ऑफ यू आर प्रेजेंट, हेलो हेलो, एम आई ऑडिबल? नहीं मैम, नहीं, वो दोनों नहीं है अभी, दोनों ही प्रेजेंट नहीं है, नो मैम, नो मैम, ठीक है, मे बी कोई भी, कौन है यहाँ, गोपाल इज प्रेजेंट, आई कैन नॉट सी यू एक्चुअली, द स्क्रीन इज प्रेजेंटेड ओवर हियर, हेलो गोपाल, यस मैम, एक्स लेट मी सी, गोपाल इज देयर, जामिल इज देयर, यस, so maybe for example Gopal and Jamil, both of you are given rupees 500 today, right, now
गोपाल थॉट कि 500 रुपए मुझे मिला है, चलो जाके केएफसी में खा लेते हैं, ठीक है, नॉट इन दिस कोरोना टाइम एटलीस्ट. कभी भी मानो इन नॉर्मल सिचुएशंस गोपाल ने सोचा कि 500 रुपीज आई एम हैविंग, सो चल के केएफसी में खा लेते हैं. वेदर जामिल ने सोचा कि आज मुझे अभी नहीं खाना है, चलो पैसा को कहीं पे इन्वेस्ट कर देती हूँ, थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, ठीक है. सो ही डिसाइडेड टू गो फॉर इन्वेस्टमेंट. तो उसने 500 रुपए हटा के रख दिया. जामिल आर यू देयर? यस मैम. एम आई ऑडिबल टू यू जामिल? यस मैम, यस मैम. ओके, थैंक यू. तो जामिल ने क्या किया, 500 रुपए कहीं जगह पे इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है. अब एक महीने के बाद, सपोज एक महीने के बाद उसको बहुत अच्छा कोई इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी मिल गया है, जो बोल रहा है कि एक महीने के बाद आपको 500 रुपए अगर आप इन्वेस्ट करोगे तो तुमको मिल जाएगा 100 रुपीज मोर प्रॉफिट. दे आर गिविंग अ ह्यूज अमाउंट ऑफ प्रॉफिट फॉर ओनली 1 मंथ, ठीक है. सो उसमें जामिल को 600 रुपए मिल गया, राइट, फ्रॉम द इन्वेस्टमेंट. तो एक महीने के बाद उसको 600 रुपए मिल गया फ्रॉम 500 रुपीज, राइट. वेरस गोपाल ने क्या किया, आज ही 500 रुपए जा गया और यूज किया, और करने के बाद उसने केएफसी में चिकन खाया. सो अपना जो फर्स्ट प्रेफरेंसेस है, प्रेफरेंस को मिटाया, राइट. अब देखो इसमें क्या हुआ, जामिल का क्या हुआ, उसने 500 रुपए से केएफसी नहीं खरीदा है, उसने उसको सैक्रिफाइस किया, राइट. सैक्रिफाइस किया क्यों, सो दैट एक महीने के बाद उसका 500 रुपए बढ़ सकता है. यस, फॉर द प्रोस्पेक्ट ऑफ गेनिंग समथिंग. व्हाट इज द गेन हियर, रुपीज 100 मोर. 100 रुपए जो ज्यादा उसको मिला वो हो गया तुम्हारा गेन, राइट. तो ये जो जामिल ने किया, दिस इज एक्चुअली इन्वेस्टमेंट. 500 रुपीज को सैक्रिफाइस करके कहीं पे लगाया और एक महीने के बाद ही गॉट रुपीज 600, राइट. सो दिस इज एक्चुअली द प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टमेंट. अगर कोई तुमको, सपोज कोई कंपनी आता है एंड द कंपनी विल फर्स्ट आस्क यू व्हाट इज इन्वेस्टमेंट, the most proper and appropriate definition of investment is this one, that is process of sacrificing something now for the prospect of gaining something later, right. If you are going to give this answer with an example, I think they will be very much happy with your answer, right. Ma'am, now, I have a question. Important thing is, ha bolo ma'am, mera kehna hai ki investment bolo, Jamil? Yes. इन्वेस्टमेंट का मीनिंग यही होता है कि हम जो भी इन्वेस्ट करें आफ्टर सम टाइम हमको रिटर्न कुछ ना कुछ मिले. ऐसा भी तो हो सकता है मैम, हम रिस्क पर इन्वेस्टमेंट करें और कंडीशन मार्केट का अच्छा नहीं कारण मेरा पैसा डूब भी तो सकता है मैम. हाँ, डूब सकता है. अब देखो ना, अब उसके बाद वी आर कमिंग टू द डायमेंशन. लेकिन जब तुम इन्वेस्ट कर रहे हो तो यू विल ऑलवेज थिंक पॉजिटिवली, है ना. तो तुम कभी सोचोगे कि मुझे ज्यादा बढ़े, कोई तो ऐसा इन्वेस्ट नहीं करेगा कि वो पहले से ही सोच लेगा कि मेरा पैसा डूब जाएगा, तो क्यों करेगा, है ना. इसीलिए इन्वेस्टमेंट का जनरल डेफिनेशन इज दिस वन. अब उसमें कम हो सकता है, रिस्क इज ऑलवेज देयर, दैट वी विल सी. देयर आर 3 dimensions टू एन इन्वेस्ट. नाउ सी, 3 dimensions आर कमिंग इनटू प्ले, राइट. फर्स्ट डायमेंशन क्या है, टाइम. ओके, टाइम क्यों, जैसे तुमने 500 रुपए आज लगाया, तुमको तुरंत के तुरंत ही विल नॉट गेट द रिटर्न, राइट. यू हैव टू वेट फॉर सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम. इसीलिए टाइम इज एन इम्पोर्टेंट डायमेंशन. विदाउट वेटिंग फॉर अ टाइम यू विल नॉट गेट द रिटर्न, राइट. एक महीना जामिल को एक महीना वेट करना पड़ा टू गेट 600 रुपीज आउट ऑफ 500 रुपीज. सो दिस इज 1 month इज योर टाइम डायमेंशन. नंबर टू देखो, टूडे सैक्रिफाइस, आज जो तुम सैक्रिफाइस कर रहे हो दैट इज सर्टेन. 500 रुपए जामिन ने उसमें लगाया, ठीक है, ये सर्टेन है तुमने लगाया. नाउ द थर्ड क्या है, प्रोस्पेक्टिव गेन, जो तुमको एक महीने के बाद मिलेगा, दैट इज योर प्रोस्पेक्टिव गेन, है ना. तो ये जो प्रोस्पेक्टिव गेन है, दिस इज एक्चुअली अनसर्टेन. जो तुम बोले हो जामिल, अभी यू टोल्ड ना, सपोज तुमने 500 रुपए लगाया किसी चीट फंड में, हाँ. अब किसी ने तुमको आया एक लिक्रेटिव वाला ऑफर दिया, बोला 500 रुपए दो, एक महीने में यू विल गेट 100 रुपीज
अगेन फ्रॉम दैट, एक महीने के बाद तुमको 600 रुपए वापस दे दिया जाएगा, ठीक है? यू बिलीव ऑन दैट पर्सन, कोई चिट फंड हो सकता है, कुछ भी हो सकता है जो तुमको इतना ज्यादा रिटर्न दे रहा है एक शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, तो उसमें तो बहुत सारा रिस्क होगा ही। पहले मैंने बोला ही है, जहां पे परसेंटेज ऑफ रिटर्न हाई होता है, इसका मतलब ही समझ लेना कि उसमें रिस्क ज्यादा है ना? तो अब देखो प्रोस्पेक्टिव गेन इट इज अनसर्टेन, एक महीने के बाद हो सकता है तुमको 600 रुपए वापस मिला है, ये एक सिचुएशन है। सिचुएशन टू ये हो सकता है तुम्हारा 500 के 500 रुपए डूब गया और वो चिट फंड जो है वो लोग कहीं भाग गया या फिर वो पूरा ही तबाह हो गया, हो सकता है। यस मैम। तुमको जीरो मिला, 500 रुपए गवा चुके हो और अनदर सिचुएशन इज यू आर गेटिंग 600। तो प्रोस्पेक्टिव गेन इज अनसर्टेन, ठीक है? तुम्हारा सैक्रिफाइस, तुमने 500 रुपए लगाया, ये सर्टेन है, वेयर इज योर प्रोस्पेक्टिव गेन इज अनसर्टेन। तो ये दोनों के बीच का जो है, दिस इज एक्चुअली अ रिस्क फैक्टर, है ना? तो स्टॉक मार्केट का वही है, तुम लगा रहे हो, शेयर खरीद रहे हो, दैट इज सर्टेन, सर्टेन अमाउंट जिससे तुम शेयर खरीदे। अब शेयर नीचे भी जा सकता है, प्राइस अगर उसका गिर गया तो प्रोस्पेक्टिव गेन जो तुम ऑलरेडी एज्यूम किए थे और एक्सपेक्टेड था तुम्हारा, वो नहीं हुआ, राइट? सो दैट इज अ रिस्क फैक्टर। सो वी कैन से दैट टू इंपॉर्टेंट की एस्पेक्ट्स ऑफ इन्वेस्टमेंट आर देयर, क्या है? टाइम, अनदर इज रिस्क। आसिफ क्या हो गया इसमें? मैप कर लेते हैं हम खाली तुम लोगों को देखने के लिए। कौन आया है? आशुतोष इज देयर, मैम आसिफ आया, निकिता इज देयर, राखी, ओके। Is it okay now? Yes, ma'am. दिख रहा है full screen? Yes, ma'am. Jamil? Yes, ma'am. कभी भी अगर ऐसा हो रहा है, network कट गया है या मेरा बात नहीं सुनाई दे रहा है, तो please tell me beforehand, हाँ? बोलना मुझे बंद करके, क्योंकि मैं बोले जा रही हूँ, हो सकता है कि network का कुछ issue हो, तो तुरंत मुझे बोलना है, ठीक है? Okay, ma'am. फिलोसॉफी विल डन लेटर ऑन। आज हम लोग देखेंगे इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव्स क्या है, राइट? क्यों हम लोग इन्वेस्ट करते हैं, क्यों करते हैं? गोपाल, गेनिंग समथिंग। गेन तो ठीक है, लेकिन ओनली गेन? उस गेन का भी एक डायरेक्शन होना चाहिए। यस, ठीक है, उस गेन का भी एक डायरेक्शन होना चाहिए। क्यों गेन, क्या गेन, किस लिए गेन, बहुत सारा क्वेश्चन आ सकता है ना? फुलफिल आवर बेसिक नीड्स, बहुत कुछ होगा। सी, गोल्स, बेसिकली वी आर टॉकिंग अबाउट गोल्स, राइट? टू अचीव अ गोल, ठीक है, गोल सबसे जरूरी है, दैट इज योर टारगेट। हम लोग हमेशा कुछ भी काम करते हैं विद अ प्रॉपर टारगेट, प्रॉपर इंटेंशन, प्रॉपर गोल जिसको बोलते हैं। तुम लोग भी करियर में अगर कुछ चूज किए हो, यू ऑल्सो आर हैविंग अ करियर गोल फॉर फ्यूचर, राइट? सिमिलरली अगर हम लोग इन्वेस्ट करते हैं, उसके हिसाब से गोल्स होते हैं, ठीक है? सो बेसिक ऑब्जेक्टिव, हाँ, सारे चीज, लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म, क्या गोल है, उस गोल के हिसाब से क्या करना है, कहाँ तुम इन्वेस्ट करोगे, तुम्हारा गोल कितना इम्पोर्टेंट है, और उसके हिसाब से तुम जहां इन्वेस्ट किए हो, उस इन्वेस्टमेंट का रिस्क फैक्टर, रिस्क एंड रिटर्न फ्रॉम द इन्वेस्टमेंट शुड बी मैच्ड विद योर गोल, ठीक है? अभी हम दिखाएंगे किस तरीके से तुमको फिनेंशियल प्लानिंग करना है। दिस इज जस्ट ऐसे ही ब्लू प्रिंट बोल सकते हो, जिसके हिसाब से यू शुड प्लान योर फिनेंशियल रिसोर्सेस फॉर द फ्यूचर,
राइट इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव्स, तो गोल हो गया टेंजिबल, इट कैन बी टेंजिबल, फॉर एग्जाम्पल एनी फिजिकल थिंग्स दैट यू वॉन्ट, इट कैन बी अ कार, इट कैन बी अ हाउस, ये चाहिए। सपोज तुम सोच रहे हो कि एक साल के बाद मुझे एक कार खरीदना है, तो कार खरीदने के लिए जनरली वी गो फॉर अ लोन, नो डाउट इन दैट, बट यू हैव टू मेक अ सर्टेन अमाउंट ऑफ डाउन पेमेंट। ठीक है, तुरंत तुम लोग खरीदने जाओगे तो 1-2 लाख 3 लाख जैसा भी हो तुमको डाउन पेमेंट मांगा जाएगा फ्रॉम द बैंक हु इज प्रोवाइडिंग यू द लोन, राइट। तो उसमें क्या करना है, उस पैसा सपोज तुम्हारे पास अभी तुरंत उतना लमसम में पैसा नहीं है, सो यू कैन गो फॉर एन इन्वेस्टमेंट, एक साल के लिए तुम इन्वेस्टमेंट जाओ और करोगे तो अभी सपोज 1 लाख दे दो या 50,000 यू आर हैविंग, बट यू रिक्वायर 1.5 लाख एट द एंड ऑफ 1 ईयर। कितना तुमको चाहिए टाइम पीरियड के हिसाब से, व्हाट शुड बी द रिटर्न व्हिच इज एसोसिएटेड विद इट, व्हाट इज द टाइम पीरियड एंड व्हाट इज द रिस्क, उसके हिसाब से तुमको अब एक इन्वेस्टमेंट एवेन्यू चूज करना है जहां तुम इन्वेस्ट करोगे फॉर बाइंग अ कार। सिमिलरली हाउस, इट कैन बी इनटेंजिबल गोल्स एज वेल, फॉर एग्जांपल सोशल स्टेटस हो सकता है, सिक्योरिटी हो सकता है, ये हम लोग डिस्कस करेंगे वन बाय वन, राइट। अब देखो क्लासिफिकेशन ऑफ गोल्स, अभी तो हम लोग बोले है इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव इज टू अचीव अ गोल। नाउ गोल्स कैन बी ऑफ डिफरेंट टाइप्स, क्लासिफिकेशन ऑफ गोल्स करेंगे, फर्स्ट क्या है शॉर्ट टर्म बट हाई प्रायोरिटी गोल्स, राइट। शॉर्ट टर्म एंड हाई प्रायोरिटी गोल्स का मतलब क्या है, यस, जो छोटे समय के लिए लेकिन उसका प्रायोरिटी बहुत ज्यादा हो। एनीवन प्लीज, हाँ छोटे टाइम के लिए है लेकिन उसका प्रायोरिटी बहुत ज्यादा है, तुम्हारे हिसाब से तुम उसको ज्यादा प्रायोरिटी दे रहे हो, राइट। जैसे हैव इमोशनल प्रायोरिटी, प्रायोरिटी में भी इमोशनल हो सकता है, जैसे तुम्हारा तुमको लग रहा है हमको तुरंत के तुरंत ये चीज खरीदना है, तुम्हारे इमोशंस के साथ वो बहुत इंटेंसली घुस गया है, राइट। सो यू वॉन्ट टू अचीव दैट गोल एट एनी कॉस्ट, राइट। तो उस टाइम क्या हो जाएगा, शॉर्ट टर्म में ही चाहिए, एक महीने के अंदर सपोज तुम चाह रहे हो कि मुझे ये करना है, सो बहुत ज्यादा प्रायोरिटी यू आर गिविंग इन टर्म्स ऑफ योर इमोशंस। इन्वेस्टर्स वांट टू अचीव दम विद इन अ फ्यू इयर्स, बहुत जल्दी हो सकता है, एक महीना, एक साल, फ्यू इयर्स के अंदर में, शॉर्ट टर्म, नॉट फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, राइट। शॉर्ट टर्म यूजुअली हम लोग चाहते हैं कि 1 ईयर के अंदर या फ्यू इयर्स, मतलब 1-2 ईयर्स इज एनफ फॉर अ शॉर्ट टर्म गोल, राइट। फॉर एग्जाम्पल जैसे एक न्यू हाउस ऐसा हो सकता है, सो मॉडरेट रिस्क लेने से हो जाएगा, राइट। दिस यू आर गोइंग टू डिसाइड वॉट शुड बी द अमाउंट ऑफ रिस्क दैट यू आर गोइंग टू टेक टू फुलफिल योर गोल्स, दैट इज डिसाइडेड बाई यू। नेक्स्ट में देखो लॉन्ग टर्म हाई प्रायोरिटी गोल, यस गोपाल, हेलो, यस मैम, हेलो, हाँ टाइम टू टाइम तुम लोग भी कुछ कुछ बोलते रहो सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड दैट देयर इज नो कनेक्टिविटी इशू, राइट। सेकंड वन इज लॉन्ग टर्म हाई प्रायोरिटी गोल, क्या है ये मैम, ज्यादा समय में ज्यादा प्रायोरिटी बहुत ज्यादा है, यस, हाँ प्रायोरिटी ज्यादा है लेकिन यू आर गिविंग सम अमाउंट ऑफ टाइम टू अचीव दैट, राइट। ज्यादा साल, सपोज 5 साल में तुम उसको अचीव करना चाहते हो, इट इज एन इम्पोर्टेंट गोल, तुम्हारे लिस्ट ऑफ गोल्स में उसका प्रायोरिटी ज्यादा है लेकिन तुमने उसको लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए सपोज 5 साल में तुम उसको अचीव करना चाहते हो, ठीक है। जैसे सबसे अच्छा एग्जाम्पल ऐसा है, सपोज अब तुम लोग पढ़ रहे हो, कोई कोई सोच लिया कि मुझे हायर एडुकेशन के लिए पैसा रखना है, तुम ही लोग के लिए हायर एडुकेशन के लिए हो सकता है, राइट। जैसे तुम सोच लिया कि अभी हम यहाँ पे ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो मुझे बाद में बाहर जाके पढ़ना है यूएसए में या यहाँ पे, ये हो सकता है। या फिर हो सकता है तुम लोग क्लास 11-12 से ही ये टारगेट करके रखे हो, ये तुम्हारा पेरेंट्स टारगेट करके रखे हैं कि 5 साल के बाद मेरे बच्चे को भेजना है टू यूएसए फॉर हायर एडुकेशन, राइट। तो ये क्या हो गया, इट इज एन इम्पोर्टेंट गोल क्योंकि करियर का सवाल है, इट इज एन हाई प्रायोरिटी वन लेकिन लॉन्ग टर्म है, तुरंत तुमको नहीं कम्प्लीट करना है।
नेक्स्ट वन इज लो प्रायोरिटी गोल्स, राइट? लो प्रायोरिटी गोल्स क्या हो गया? सपोज जिसमें प्रायोरिटी उतना नहीं है, अगर हो भी तो ठीक है, अच्छा है, ना भी हो तो ठीक है, राइट? ऐसा क्या बोलेंगे उसको? वर्ल्ड टूर, सपोज कुछ फंड हम लोग चैरिटी के लिए डोनेट करना चाहते हैं, ये दिस आर एग्जांपल। इसमें बहुत सारा चीज आ सकता है, दिस इज नॉट एन एग्जॉस्टिव लिस्ट, बहुत सारा, एज यू विश यू कैन पुट द एग्जांपल अंडर दिस। सो लो प्रायोरिटी गोल्स वही हो गया। इसमें क्या करेंगे अगर हम लोग इन्वेस्ट करेंगे? हाँ, कहाँ खाना भी लो प्रायोरिटी, केएफसी। हाँ हाँ, यस यस, इट कैन बी अ लो प्रायोरिटी आल्सो, लेकिन किसी के लिए वो हाई प्रायोरिटी भी हो सकता है, राइट? वो देखो, दैट डिपेंड्स कौन सा तुम्हारे लिए लो प्रायोरिटी है। तुम्हारे लिए लो प्रायोरिटी में भी अ हाई प्रायोरिटी फॉर अनदर वन, है ना? तो इसीलिए क्लासिफिकेशन और ऑब्जेक्टिव्स ऑफ गोल जो है, क्लासिफिकेशन ऑफ गोल्स वैरी फ्रॉम पर्सन टू पर्सन, ये मैं बोलूंगी। उसके लिए किसी के लिए हो सकता है जो शॉर्ट टर्म प्रायोरिटी गोल है, तुम्हारे लिए हो सकता है वो लॉन्ग टर्म प्रायोरिटी हो, है ना? स्टार्टिंग में जो आपने एग्जांपल दिया था गोपाल और सो इसीलिए वो वैरी करता है। हाँ हाँ, जैसे उसको लगा कि वो उसके लिए हाई प्रायोरिटी है अभी तुरंत, उसके लिए प्रेफरेंस बहुत ज्यादा था, बहुत उसको इमोशनल प्रायोरिटी जो बोल रहे थे शॉर्ट टर्म हाई प्रायोरिटी, तो उसके लिए इमोशनली गोपाल अंदर से चाह रहा था कि अभी तुरंत हमको बहुत मन कर रहा है केएफसी से खाने का, राइट? तो उसके लिए वो शॉर्ट टर्म हाई प्रायोरिटी हो गया, वेयर इज लो प्रायोरिटी वॉज फॉर जामिल, जामिल के लिए वो हो गया। तो वो ठीक है, अगर पैसा है तो खाएंगे, नहीं है तो क्या है, उतना बड़ा चीज नहीं हो गया। तो ये दोनों के लिए अलग अलग हो गया। Yes, and the fourth category is entrepreneurial. बाद में हम उसमें less aggressive ये सब जो लिखा है हम उसके बारे में भी बताते हैं। देखो, फिर fourth category is entrepreneurial और money making goals. इसमें क्या होता है, बहुत सारा लोगों का ऐसा objectives और goal रहता है कि तुरंत पैसा इकट्ठा करना है, ठीक है, तुरंत पैसा कमाना है। It may be from some good business, it may be some different types of ways. कैसे करके भी, अगर कोई job भी कर रहा है तो उसका ये भी होता है कि कैसे करके भी मुझे पैसा करना है। It may be through some kind of bribery or corruption, कुछ भी। लेकिन ऐसा category देखा गया है जिसमें ये goal रहता है, बहुत जल्दी जल्दी पैसा बनाने का goal, objective और सपना, right? So want to maximize wealth and not satisfied with conventional saving and investing approach. कोई भी देखो conventional जो हम लोग use करते हैं ना saving and investing, ये approach में से उतना जल्दी जल्दी पैसा नहीं इकट्ठा होता है, it's a reality, है ना? That will take some kind of time, थोड़ा time लगेगा, धीरे धीरे करना है। लेकिन बहुत सारा लोगों का है कि बहुत quick money making goals are there, ठीक है, तो उसके लिए ये ऑब्जेक्टिव रहता है कि मुझे जल्दी पैसा बनाना है। अब देखो हम प्रीवियस साइज में जा रहे हैं एक चीज देखने के लिए यहाँ पे। पहले देखो शॉर्ट टाइम, शॉर्ट टर्म हाई प्रायोरिटी गोल्स जो है नीचे लिखा हुआ है एक मॉडरेट रिस्क, इसका मतलब क्या है आसिफ? देखो जो लोग बाद में आए हो, कोई टेक्निकल इश्यू था, कुछ भी था, प्लीज अटेंडेंस बना दो। अटेंडेंस बनाने का अभी हम बोल रहे हैं, 10:41 हो रहा है, मैंने इससे पहले बोला था 10:09 से लेकर के 11 तक जिसने अटेंडेंस बनाया है दैट विल बी काउंटेड, और 10:40-41 हो रहा है, तो अभी मैं बोल रही हूँ जिसको जिसका छूट गया है प्लीज मार्क योर अटेंडेंस विद योर रोल नंबर, ऑफ कोर्स विद योर रोल नंबर। कोई अगर रोल नंबर छोड़ दोगे तो योर अटेंडेंस विल नॉट बी मार्क्ड। शॉर्ट टर्म हाई प्रायोरिटी गोल्स के लिए वन थिंग आई एम सीइंग दैट मॉडरेट रिस्क, व्हाई इट इज अ मॉडरेट रिस्क इज रिटन ओवर देयर मैम, ये शॉर्ट टर्म के लिए रहता है इसीलिए इसे मतलब ये इसमें कम रिस्क रहता है, मतलब उतना ज्यादा नहीं रहता है, जिसमें जितना लॉन्ग टर्म में रहता है और शॉर्ट टर्म में लॉन्ग टर्म से कम होता है रिस्क। हाँ, शॉर्ट
शॉर्ट टर्म में देखो एक तो है हाई प्रायोरिटी है, इसीलिए तुम बहुत ज्यादा रिस्क नहीं लेना चाहोगे, ठीक है? उसका प्रायोरिटी ज्यादा है इसीलिए हाई रिस्क पे नहीं रखना है। हाई रिस्क हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगा, बट देन शॉर्ट टर्म है इसीलिए लो रिस्क भी नहीं हो सकता। सो वी आर डिसाइडिंग टू कीप इट ऑन अ मॉडरेट रिस्क। जनरली शॉर्ट टर्म हाई प्रायोरिटी गोल्स आर मेड थ्रू इन्वेस्टमेंट व्हिच इन्वॉल्व्स मॉडरेट रिस्क। मॉडरेट रिटर्न हो जाएगा तो हो जाएगा विद इन अ फ्यू इयर्स ऑफ टाइम, सो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। यू आर हैविंग अ टाइम पीरियड, लेकिन तुम्हारे लिए हाई प्रायोरिटी है, सो दैट गोल शुड बी फुलफिल्ड, राइट? So, इसीलिए we are assuming a moderate risk which is associated with this kind of goal. See, long term high priority के लिए क्या है? देखो bracket में लिखा हुआ है, generally we take less aggressive diversified approach. ये long term के लिए है. So, 5 to 10 years or 15 years, right? It's a long period of time. तो इसमें क्या होता है? बहुत aggressive approach लेने से कोई जरूरत नहीं है, धीरे धीरे पैसा इकट्ठा होते जाएगा। तो लेस एग्रेसिव मतलब क्या है? लेस रिटर्न एंड लेस रिस्क, ठीक है? तो ऐसा कोई जगह पे डाल दो जो कि द स्कीम विल गो ऑन फॉर 10 टू 15 इयर्स एंड यू विल गेट अ गुड अमाउंट ऑफ रिटर्न फ्रॉम इट एट द एंड ऑफ 10 इयर्स और 15 इयर्स, इसीलिए मैंने बोला। और उसके लिए देखो डाइवर्सिफाइड अप्रोच मतलब क्या है? अलग अलग जगह पे, डाइवर्सिफिकेशन मीन्स एक ही जगह पे इन्वेस्ट नहीं करना है, अलग अलग जगह पे इन्वेस्ट कर देना है। लेस अग्रेसिव डाइवर्सिफाइड अप्रोच इज अप्रोप्रिएट फॉर अटेनिंग दिस लॉन्ग टर्म हाई प्रायोरिटी गोल, ठीक है? लो प्रायोरिटी के लिए देखो क्या लिखे हैं, स्पेकुलेटिव अप्रोच। व्हाई स्पेकुलेटिव अप्रोच? क्योंकि स्पेकुलेटिव का मतलब क्या है? सपोज जैसे बेटिंग हो गया, हॉर्स राइडिंग हो सकता है, हॉर्स रेडिंग रेसिंग जैसा है, बेटिंग हो सकता है, देन लॉटरी हो सकता है। दीज आर एक्चुअली स्पेकुलेटिव इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज, जहां पे हम लोग कुछ भी स्पेकुलेट करते हैं, पैसा लगाएंगे तो हो सकता है कि हमको गेन हो या लॉस भी, है ना? सो दिस इज टर्म्ड एज स्पेकुलेटिव इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज, जहां पे चांसेस आर देयर फॉर बोथ गेन एंड लॉस। तो अब क्यों स्पेकुलेटिव अप्रोच? क्योंकि ये लो प्रायोरिटी है। अगर तुमने कुछ पैसा सपोज लॉटरी खरीद लिया, ठीक है, आप सोच रहा है कि लॉटरी में चलो जीतेंगे तो हम कहीं घूमने चले जाएंगे, ठीक है? 10 लाख का लॉटरी खरीद लिया, कौन खरीदा? जामिल। Anyone? मैम कोई भी खरीद लिया। हाँ कोई भी खरीद लिया और खरीद के सोच लिया कि चलो लॉटरी अभी सपना देखने लगा है। 10 रुपए का लॉटरी खरीदे और रात में सपना देख रहा है 10 लाख का है वो, अगर जीत जाएंगे अरे हम तो यूरोप घूमने जाएंगे, इधर जाएंगे उधर जाएंगे, ठीक है? तो दिस इज स्पेकुलेटिव अप्रोच, राइट? सोच लेना है कि अगर उसमें से आ गया तो चलो, इसलिए करते हैं बिकॉज इसमें प्रायोरिटी बहुत ज्यादा नहीं है। अगर जीते तो अच्छा है, चलो घूम लेंगे, और हारे तो क्या है, 10 ही रुपए तुम्हारा लॉस हुआ ना, नहीं गए, उतना प्रायोरिटी नहीं है। इसीलिए स्पेकुलेटिव अप्रोच आर एक्चुअली यूज फॉर लो प्रायोरिटी। मैम ये तो अनसर्टेन है ना, अनसर्टेन गेन भी हो सकता है और लॉस भी हो सकता है। हाँ स्पेकुलेटिव मतलब यू आर नॉट श्योर, इससे गेन भी हो सकता है लॉस भी हो सकता है। कोई कोई देखोगे कि अगर स्टॉक मार्केट में भी बहुत सारा स्पेकुलेटर्स है, ठीक है, वो लोग क्या करते हैं, ऐसे ही इधर उधर से सुन के इन्वेस्ट कर लेते हैं या सोच लेते हैं कि चलो ये खरीद लिए, 100 रुपए का शेयर खरीद लिए तो एक हफ्ते में वो 100 रुपए जम करके हो जाएगा 500 रुपए। ये जस्ट अपना अजम्पशन है, इधर उधर से सोच के स्पेकुलेट करना। हम लोग देखेंगे स्पेकुलेशन इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग, ये तीनों में डिफरेंसेस आर देयर, ठीक है? तो इसमें इसको बोलते हैं स्पेकुलेशन, स्पेकुलेशन दिस इज अ प्रोसेस ऑफ स्पेकुलेशन। तुम कहीं से सुन लिए और तुमको लगा वो पॉजिटिव लगा कि ये सही बोल रहा है, चलो 100 रुपए का कुछ कुछ अच्छा, एक कंपनी आया है जो कि मार्केट में शेयर फ्लोट किया है और बोल रहा है 100 रुपीज का शेयर प्राइस है, तुम खरीद लो, ठीक है? खरीद लोगे तो मार्केट में सभी इधर उधर से काना घुसा कर रहा है कि बहुत अच्छा कंपनी है, एक साल के बाद वो 10 गुना हो जाएगा, ठीक है?
सो ये क्या है, स्पेकुलेशन, हियर से, इधर उधर से र्यूमर सुन के तुम उसमें इन्वेस्ट कर रहे हो। अगर हुए तो अच्छा है, प्रोस्पेक्टिव गेन का चांस है, नहीं हुआ तो प्रोस्पेक्टिव लॉस है ना, ह्यूज अमाउंट ऑफ लॉस भी हो सकता है, गेन भी हो सकता है। दिस प्रोसेस इज एक्चुअली टर्म्ड अ स्पेकुलेशन, राइट। अब ये एंटरप्रेन्योरियल और मनी मेकिंग गोल्स का जो होता है, इसके ब्रैकेट में मैंने कुछ नहीं लिखा, तुम समझ सकते हो व्हाट शुड बी द अप्रोच फॉर गेटिंग दिस। Anybody who is having any kind of question from investment objectives? कोई भी question हो please आज बोलो। इसलिए हम धीरे धीरे चल रहे हैं क्योंकि online बहुत सारा लोगों को सुनाई नहीं दे सकता है, बहुत सारा लोगों को कुछ कुछ doubts हो सकते हैं, first तुम लोग पढ़ रहे हो, इसीलिए please ask the questions if you are having in your mind। मैम, ये moderate क्या नाम है? ये निकिता, निकिता कुमारी। निकिता, हाँ निकिता बोलो। मैम ये मॉडरेट रिस्क मुझे अच्छे से समझ में आया। हेलो, यस मैम। मॉडरेट, यस। अच्छा मॉडरेट का मतलब क्या है? जैसे हाई, लो और बीच, मीडियम, इसमें जो आता है दैट इज मॉडरेट। ओके, समझे? इन द मिडल, हाई मतलब बहुत ज्यादा, लो मतलब कम, और बीच में जो आता है मतलब बैलेंस है, बहुत ज्यादा भी नहीं है बहुत कम भी नहीं है, उसको हम लोग बोलते हैं मॉडरेट। ठीक है, मॉडरेट रिस्क। मॉडरेट तुम लोग ऐसे टर्म्स में भी हम लोग यूज करते हैं, इट इज नॉट अ फाइनेंशियल टर्म, कहीं भी तुम उसको यूज कर सकते हो। मॉडरेट मतलब मीडियम। थैंक यू मैम। और कोई, एनीबॉडी? ठीक है निकिता, क्लियर? यस मैम। ओके, थैंक यू। एनीबॉडी हैविंग एनी डाउट्स एनीवेयर, आस्क्ड नाउ? नहीं है ना? सो टुमारो आई एम गोइंग टू टेक अ क्विज ऑन इट, बी प्रिपेयर्ड। हां, आइदर मैं कोई गूगल फॉर्म से क्विज ले सकती हूं या क्विजीज करके है, दैट इज आल्सो वेरी, मैम आप जितना पढ़ाए उतना ना गेम जैसा दिखेगा, सभी लोग ऑनलाइन सभी को। हाँ हाँ, आज जितना पढ़ाए हैं बस उतना तुम्हारा क्लियर होना चाहिए। ओके मैम, ये जो, हेलो हेलो, बोलो वन बाय वन प्लीज। हाँ बोलो। एंटरप्रेन्योरियल और मनी मेकिंग गोल्स जो बता रहे थे आप, इसको फिर से आप बताएंगे? क्योंकि लॉन्ग टर्म लो प्रायोरिटी ये समझ में आया, ये थर्ड पॉइंट जो है आपका ये नहीं समझ। अच्छा अच्छा, ठीक है। एंटरप्रेन्योरियल और मनी मेकिंग गोल्स मतलब जैसे हम लोग कन्वेंशनल सेव कर रहे हैं, पैसा तुम बचाए, इधर इन्वेस्ट किए, दूसरे दूसरे बहुत जगह पे इन्वेस्ट किए, यू हैव टेकन अ रिस्क, तो उसके लिए क्या है, टाइम लगेगा, है ना? एक साल के लिए तुम कहीं इन्वेस्ट किए, दो साल के लिए किए, तीन साल के लिए किए, बहुत सारा गोल्ड खरीद, तो बहुत सारा हम लोग देखेंगे इन्वेस्टमेंट एवेन्यूज क्या क्या होते हैं, लेकिन वो क्या है, कन्वेंशनल है, मतलब क्या है, दैट विल टेक सम टाइम। अब हम लोगों में से बहुत सारा लोग है जिनके दिमाग में रहता है कि बहुत जल्दी पैसा कमाना है, ये एक गोल है, आई थिंक सभी के पास, सभी के दिमाग में होगा ये। कौन कौन ऐसा है जो कि जल्दी पैसा नहीं खरीदना चाहता, कमाना चाहता, मतलब पैसा बनाना नहीं चाहता है, कमाना नहीं, मनी मेकिंग इज नॉट मनी अर्निंग, ठीक है, मनी मेकिंग गोल्स। तो ऐसा कौन कौन है जिसको मतलब लगता है कि पैसा जल्दी से नहीं बनाना चाहते हैं? कोई नहीं, इधर है ना, है ना, तो सबके लिए, इसीलिए ये गोल सबके दिमाग में होता ही है, अनलेस एंड अंटिल ऐसा कोई पर्सन है जो को मेटेरियलिस्टिक इससे कोई मतलब नहीं है फैमिली लाइफ से, अदरवाइज वी एवरीबडी ट्राई टू मेक अ लॉट ऑफ मनी इन अ वेरी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, तो ये भी एक गोल होता है। हमेशा देखोगे तुम अगर फाइनेंशियल गोल बना रहे हो तो तुम्हारा घर, गाड़ी, एडुकेशन, घूमना फिरना सब कुछ है, साथ सिक्योरिटी भी उसमें आता है, साथ में एक हमेशा दिमाग में रहता है अनदर फोर्थ कैटेगरी ऑफ गोल विच इज टर्म्ड एज मनी मेकिंग गोल्स, जल्दी से पैसा कमाने का, और
एंटरप्रेन्योरियल इसीलिए मैंने रखा है क्योंकि इसमें देखो बहुत तरीका होता है जल्दी से पैसा कमाने का, ठीक है। कोई कोई कुछ भी हो सकता है, इट कैन बी एनीथिंग, ये तुम डिसाइड कर लो कैसे करना है। कोई ऑनेस्टली भी कर सकता है, कोई डिसऑनेस्टली भी कर सकता है ना। सो इसीलिए मैंने ब्रैकेट में नहीं लिखा है, अप्रोच डिपेंड्स ऑन दैट पर्सन, तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है तुम कैसा अप्रोच में वो करोगे। किसी के लिए ये उतना इम्पोर्टेंस नहीं है, इलीगल अप्रोच दोनों हो सकता है। हाँ हाँ यस, इट कैन बी अ लीगल अप्रोच, इट कैन बी एन इलीगल अप्रोच, जैसे करप्शन ब्राइबरी ये सब इलीगल हो गया, लीगल भी हो सकता है जिसमें जैसे एंटरप्रेन्योरियल, इसीलिए मैंने रखा। सपोज तुम सोच रहे हो कि आज हम जॉब में नहीं जाएंगे, जॉब से कितना पैसा कमाओगे, इससे इट्स ऑलवेज बेटर टू गो फॉर अ बिजनेस, है ना। तो तुम अगर अपना चाह रहे हो कि मेरे पास अच्छा बिजनेस कुछ प्लान है और स्टार्टअप ले सकते हैं, रिस्क तुम ले सकते हो, लेकिन टाइम थोड़ा लगेगा डेफिनेटली, बट अगर एक दो साल भी अच्छा तुम्हारा चल गया, यू विल गेन अ लॉट ऑफ टाइम। इसीलिए एंटरप्रेन्योरियल गोल्स ये भी बहुत सारे लोगों का होता है कि बिजनेस करना है और बिजनेस में से अल्टीमेटली अच्छा पैसा कमा लेना है। हाँ बोलो, अब बोलो कुछ नहीं। कोई बोल रहे हो क्या? नहीं मैम, नहीं मैम, अब हो गया, अब नेक्स्ट क्लास ज्वाइन करने का टाइम हो गया, 10:54 हो गया, वो भी आप ही लेंगे ना मैम नेक्स्ट क्लास में? अरे हाँ, 10:50 तक था ना। हमको लग रहा था कि 11 बजे तक है, ठीक है। नेक्स्ट क्लास मेरा ही है, टेक अ ब्रेक फॉर 10 मिनट्स। मैंने शेयर कर दिया है लिंक ऑलरेडी इन योर व्हाट्सएप ग्रुप, है ना, IRM का है, तो उसमें ज्वाइन कर लेना। यस तो मैं स्टॉप करूं? यस मैम। ओके।